अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी दोस्त खैरियत से होंगे और मैं दुआ हूँ अल्लाह पाक आप सभी दोस्तों को हिफाजत में रखे। दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे इस पेयर की सेकंड फीमेल ने अपने 2019 के सेकंड क्लच के अंडे दे दिए, क्योंकि इसके फर्स्ट क्लच के अंडे के मैंने अपनी यंग पेयर के नीचे दौड़ा दिए थे, ठीक है। और उसके बाद मैंने सफाई की और आज मैंने रिजल्ट देखा कि केज के अंदर बड़ी बड़ी बीट पड़ी हुई है। तो सोचा कि आया झांकू के अंडे तो नहीं दिए मेरी फीमेल ने। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं आपको दिखा रहा हूँ कि 2019 की सेकंड ब्रीड के अंडे मेरी फीमेल ने ले कर दिए, ठीक है। फर्स्ट क्लच में इसने सिर्फ और सिर्फ 3 अंडे दिए थे, ठीक है। और सेकंड क्लच में अभी तक इसने 2 अंडे दे दिए। तो उम्मीद करते हैं इस बार ये बासानी से बेबी निकाल लेगी, क्योंकि हमारी फर्स्ट फीमेल के जिसकी मैंने 3 बेबीज हांडी से उठाए थे अभी तक उसने ब्रीड